तो हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं इनविंसिबल वन। तो दोस्तों आज इस क्ले के ब्लॉक पे पावर टेस्ट करेंगे डायना 350 मैग्नम का विद गैमो लेड फ्री पैलेट्स एंड देखते हैं कैसा रिजल्ट आता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये रही मेरी गन, बिल्कुल पास से शूट करूँगा। तो ये देखिए दोस्तों, मैं पीछे तक क्ले आई है, बहुत पीछे तक। आपको क्लोज़अप शॉट देता हूँ एक। तो दोस्तों ये एकदम क्लीन होल किया है डायना 350 मैग्नम ने, और आप इसकी पावर का अंदाज़ा लगा सकते हैं। ये देखिए, बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन। नो लाइसेंस नीडेड इन इंडिया। बाय करने के लिए व्हाट्सएप कीजिए, हमारी वेबसाइट पे जाइए। थैंक यू फॉर वॉचिंग। बाय दोस्तों।